तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और फ्रेश और कमाल वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने स्मार्टफोन में कीबोर्ड साउंड को एनेबल कर सकते हैं, जिसके बाद आप जब भी अपने मोबाइल में टाइपिंग करेंगे तो आपको कुछ इस तरह की साउंड सुनाई देगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ को आप मिस ना कर पाओ। तो इसके लिए दोस्तों, आपको सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर लेना है अपने स्मार्टफोन में, और उसके बाद यहाँ से नीचे स्क्रॉल करके इस एडिशनल सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इस पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आपको लैंग्वेजेस एंड इनपुट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है, और फिर यहाँ से इस मैनेज कीबोर्ड्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इस पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे कीबोर्ड के नीचे जो आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे टैप करके कीबोर्ड की सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए, और फिर यहाँ से अपने कीबोर्ड की साउंड को एनेबल करने के लिए प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इस पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ से नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड ऑन की प्रेस का। तो यहाँ से आपको सिंपली इस ऑप्शन को एनेबल कर देना है। इसे एनेबल कर देने के बाद वॉल्यूम ऑन की प्रेस वाले ऑप्शन पे टैप कर दीजिए, और फिर यहाँ से आप कीबोर्ड की जो साउंड है उसकी वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप की प्रेस साउंड की जितनी भी वॉल्यूम रखना चाहते हैं उसे एडजस्ट करके इस ओके वाले ऑप्शन पे टैप कर दीजिए। इस पे टैप करते ही आपके कीबोर्ड की साउंड कंप्लीटली एनेबल हो जाएगी। तो जैसा कि अभी मैं यहाँ से बैक जाके आपको कुछ भी टाइप करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, देख नहीं बल्कि सुन सकते हैं, जब भी हम यहाँ पे कोई लेटर टाइप करते हैं तो की प्रेस की हमें साउंड सुनाई दे रही है। तो ऐसे ही आप भी फ्रेंड्स अपने स्मार्टफोन में इस कीबोर्ड साउंड को एनेबल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यही था फिलहाल की वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर वीडियो से आपकी कोई भी हेल्प हुई हो। और अगर फ्रेंड्स आपकी स्मार्टफोन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप उसे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, हम उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाएंगे दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, टेक केयर एंड पीस आउट।